इलाके में गए थे। यहाँ तो ये है ना कि आगे पहाड़ है, ठीक है, और बारिश हुई पे चांस लगे। और वो सारा एरिया जो है वो कोहे सुलेमान का है। सही, बिल्कुल ठीक है। चलें बस बुलाएं फिर लोगों को, फिर हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। बारिश हो गई तो हमारा नहीं, ये इतना कीचड़ होगा हम चल नहीं सकते। जी जी, बुलाएं फिर।